ये देखिए भाई लोग, इधर कहीं आवाज़ नहीं आ रहा है। ये खेत के अंदर से आवाज़ आ रहा है, ये आप लोग देख सकते हैं अच्छी तरह से। इसको आप लोग देख सकते हैं। कई घंटों से ऐसा आवाज़ आ रहा है यहाँ पे। इधर कहीं दूर दूर तक कुछ भी नहीं है। इधर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। देख सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं मेरे प्यारे भाइयों लोग अच्छी तरह से। मैं अकेला इधर हूँ और ये सब देख सकते हैं आप लोग।